हेलो गाइस, आज मैं पूरा दिन बिना बोले सरवाइव करने वाला हूँ। ठीक है, अब सुनो सब लोग, रूल्स ध्यान से पढ़ो, बातें नहीं, सिर्फ इशारे, और ये सब 24 घंटे के लिए। क्लियर है? बिना बोले कैसे मांगूंगा? नीड वाटर, डू यू हैव दिस? अटो वेट, डू यू स्पीक हिंदी? क्या हुआ, बोलना हिंदी। यस, डू यू हैव बॉटल? ही कांट स्पीक। उन्हें लग रहा मैं पगल हो गया। हाँ, जोक मारा, मैं तो हंस हंस कर पगल हो गया था। हाँ, बहुत अच्छा था। फिर उसने कहा, आज रियलाइज हुआ हम कितना बोलते हैं। फाइनली चैलेंज कंप्लीट। अगर आपको ये चैलेंज पसंद गया हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट में बताओ क्या आप 24 आवर्स बिना बोले रह सकते हो।